أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله أجمعين واللعنة الدائمة على أعداء محمد وآل محمد أما بعد وفقنا الله وإياكم للعلم والعمل الصالحين إن شاء الله تعالى عن أبي عبد الله عليه السلام قال من أراد الله به الخير قذف في قلبه حب الحسين وحب زيارته ومن اراد الله به السوء قذف في قلبه بغض الحسين وبغض زيارته। محترم ناظرین اور مومنین کرام, ہم یہ جانتے ہیں کہ دین اسلام نے, محمد وآل محمد نے زیارات کی بہت زیادہ رغبت دلائی ہے, انبیاء کی قبور کی زیارات, اوصیاء کے قبور کی زیارات, اور اس کا بہت عظیم ثواب بیان فرمایا ہے, اور ان تمام زیارات میں سے زیارت امام حسین علیہ السلام کو خصوصی بلکہ ایک مرکزی حیثیت حاصل ہے کہ جس کے بارے میں بہت زیادہ روایات اہل بیت علیہ السلام سے موجود ہیں۔ جیسا کہ امام صادق علیہ السلام کی یہ روایت میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی کہ جسے ابن قلوی القمی نے کامل الزیارات میں نقل فرمایا ہے کہ جس میں امام صادق علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ کسی سے خیر, اچھائی اور بلائی کا جب ارادہ فرما لیتا ہے تو پھر اس کے دل میں امام حسین علیہ السلام کی محبت وحب زیارت ہی اور زیارت امام حسین علیہ السلام کی محبت اس کے دل میں ڈال دیتا ہے, اور پھر فرمایا کہ اگر اللہ کسی سے اچھائی کا ارادہ نہیں چاہتا, چونکہ بہت سارے لوگ اس قابل نہیں ہوتے, اپنے آپ کو اس قابل نہیں بناتے کہ اللہ ان سے اچھائی کا ارادہ کرے, بلکہ اللہ اس سے اگر برائی کا ارادہ چاہتا ہے ان کی اپنی وجہ سے, تو پھر قذف فی قلبہ ہی بغض الحسین, تو پھر اللہ ان کے دل میں بغض حسین ڈال دیتا ہے, اور نہ فقط بغض حسین بلکہ فرمایا وہ بغض زیارت ہی, زیارت امام حسین علیہ السلام کا بغض بھی اس کے دل میں ڈال دیتا ہے۔ یہاں پہ جو موضوع گفتگو ابھی ہم شروع کرنے لگے ہیں, اس میں ہم یہ سوال اٹھائیں گے کہ لوگ کیوں زیارت امام حسین علیہ السلام پہ جاتے ہیں, اور اس کا فلسفہ اور اس کی حکمت کیا ہے کہ دین اسلام نے اس کے اوپر بہت زیادہ روایات اور بہت زیادہ تاکید فرمائی ہے, حتیٰ کہ بعض روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ جو بندہ استطاعت رکھتا ہے اس کے اوپر واجب ہے کہ وہ زیارت امام حسین علیہ السلام کو جائے, اور جو استطاعت رکھتے ہوئے حج اور عمرہ تو کر لے لیکن زیارت پہ نہ جائے تو اسے آق رسول اللہ اور اہل بیت کا آق بھی شمار کیا گیا ہے۔ اگر ہم زیارت کے مفہوم اور مطلب کی طرف جائیں اور لغات کی قدیم کتابوں کی طرف جائیں, تو اس وقت میرے سامنے لغت کی کتاب مجموع البحرین جو تراہی کی ہے, اس میں جو اس کا پہلا معنی ذکر کیا گیا ہے زیارت کا, زارہو یزورہو زیارتن قصدہو, زیارت کا مطلب قصد کرنا, ارادہ کرنا, کسی کی طرف توجہ کرنا, یہ اس کا ایک معنی بیان کیا گیا ہے۔ جو توجہ کرنے والا ہے, ارادہ کرنے والا ہے, اسے زائر کہتے ہیں, اور جس کی طرف توجہ کی جا رہی ہے اسے مزور کہتے ہیں۔ تو یہاں پہ اب اگر آپ اس معنی کو لیں تو اس زیارت کے معنی کے مطابق جو دور سے جیسے پاکستان اور ہندوستان میں مومنین بیٹھے ہیں, اگر وہ اپنی جگہ پہ بیٹھ کے امام حسین علیہ السلام کی طرف توجہ کرتے ہیں اور ان کی طرف ارادہ اور قصد کرتے ہیں تو اسے بھی زیارت کہا جائے گا۔ اور زیارت کا جو دوسرا معنی ہے وہ ملاقات کرنا, کسی کی ملاقات کو جانا, اسے بھی ہم زیارت کہتے ہیں۔ اور جس طرح سے آئمہ علیہ السلام کی زندگی میں ان کی ملاقات کے لیے ہم جایا کرتے تھے, اسی طریقے سے جب وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں تو اب ان کی قبور پہ, ان کی قبروں پہ, ان کے حرم میں ہم ان کی زیارت کے لیے جاتے ہیں, تو اسے بھی ہم کیا کہتے ہیں, زیارت کہتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں کہ لوگ زیارت کے لیے کیوں جاتے ہیں تو ہم اس کو دو کیٹیگری میں تقسیم کر سکتے ہیں کہ ایک وہ طبقہ ہے کہ جو دینی ہدف رکھتا ہے, اور ایک وہ طبقہ ہے کہ جو دینی ہدف سے ہٹ کے ایک انسانیت اور ایک جو دنیا کا رسم و رواج ہے اس کے مطابق کیا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے جانا چاہیے۔ جو دینی ہدف رکھتا ہے اس میں ہمیں تین ہدف ہمارے سامنے آتے ہیں, اور اس میں سے ایک ہی ہدف بہتر ہے کہ جس ہدف کو اگر رکھا جائے تو یہ زیارت انسان کے لیے بہت بڑی عبادت بن جاتی ہے۔ وہ پہلا مقصد کون سا ہے؟ وہ مقصد یہ ہے کہ انسان سے اگر سوال کیا جائے کہ تم کیوں زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے جا رہے ہو, یا کیوں اپنے گھر میں بیٹھ کر زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھ رہے ہو, اور کیوں امام حسین علیہ السلام کی طرف توجہ کر رہے ہو, تو اگر وہ یہ کہے کہ میرا مقصد فقط اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے, چونکہ اللہ کو یہ کام بہت پسند ہے, چونکہ اللہ نے اس کا حکم دیا ہے, میرا کوئی مقصد بھی نہیں ہے, نہ میرا مقصد جنت کی لالچ ہے, نہ میرا مقصد
अजाब से बचना है, फ़कत मकसद अल्लाह ताला की इताअत है, क्योंकि अल्लाह को ये काम बहुत पसंद है। तो ये वो अजीम मकसद है कि अगर ये वाला मकसद लोग रख रहे हैं तो ये बहुत बड़ी इबादत बनेगी। और दूसरा मकसद वो जन्नत का हुसूल है, चूँकि रवायात में ये बात वाज़ह मौजूद है कि जो ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए जाता है उसको जन्नत में कोई आम मकाम नहीं मिलता, बल्कि फ़ी आला इल्लीयीन, जो बुलंद लोगों का एक स्टेटस वहाँ पे होगा वो उसे नसीब होगा और उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। तो लिहाजा उसकी ज़ियारत का मकसद क्या होता है कि मुझे जन्नत हासिल हो, अगरचे ये इबादत नहीं है। और एक और मकसद भी होता है कि वो दुनियावी मकासद होते हैं, क्योंकि ज़ियारत की रवायात में ये बात वाज़ह तौर पर मौजूद है कि जो इंसान ज़ियारत के लिए जाता है तो उसकी जो उम्र है वो शुमार नहीं की जाती, जितने वक्त वो ज़ियारत में मशगूल है वो वक्त उसकी उम्र में नहीं लिखा जाता, उसकी उम्र लंबी कर दी जाती है, उसके रिज़्क में बरकत हो जाती है और इस तरीके से उसकी ज़िंदगी बाबरकत बन जाती है। तो कुछ का मकसद ये भी होता है कि हम दुनियावी तौर पर बाबरकत हो जाएँ, हमारी उम्र में हमारे रिज़्क व माल में इजाफा हो जाए। ये मकसद भी इबादत नहीं है, क्योंकि ये मकसद इंसान की अपनी ज़ात का है। और अगर हम इन मकासद से हट के हम ये देखें कि दुनिया वाले क्या समझते हैं, दुनिया में इंसानियत के यहाँ क्या रवाज है और क्या रस्म है और क्या अखलाकियात हैं, तो हम ये देखते हैं कि दुनिया में कोई भी अगर एक इंसान एक खिदमत अंजाम देता है और क़ुरबानी पेश करता है तो उसकी क़ुरबानी की याद को ज़िंदा रखने के लिए तमाम लोग उसके यौम वफ़ात पे उसे खराज तहसीन पेश करते हैं। अगर उसकी कब्र मौजूद है, उसकी जगह मौजूद है, तो वहाँ पे सब जमा होते हैं और उसे खराज तहसीन पेश करते हैं और वो कहते हैं कि ये हमारी कौम का, हमारे मुल्क का एक चैम्पियन है, एक शुजा इंसान है कि जिसने क़ुरबानी की मिसाल कायम की है, हमें इसकी याद को ज़िंदा रखना है, हमें इसके पैगामात को ज़िंदा रखना है, हमें इसकी कारकर्दगी और इसके आमाल को अगली नस्लों तक पहुंचाना है और ज़िंदा रखना है। तो जो लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खिराज तहसीन पेश करते हैं, चाहे उनका ताल्लुक इस्लाम से ना हो, किसी भी मज़हब से हो, वो इंसानियत के इसी जज्बे को देखकर चलते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो कुर्बानी पेश की है हम उनको सलाम पेश करते हैं, उनको खिराज तहसीन पेश करते हैं और हम ये चाहते हैं कि उनकी कुर्बानी को दुनिया के सामने रखें और बताएँ कि किस तरीके से एक शख्स जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ा होता है और जुल्म और ज़ालिमीन के ख़िलाफ़ क़याम करता है और दीन इस्लाम की हिफाजत करता है, अपने नाना का जो दीन है उसको अगली नस्लों तक महफूज तरीके से पहुंचाता है। ये एक क्या मकसद हो गया। अब अगर इस सवाल के ऊपर हम हैं कि ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का फ़लसफ़ा और हिकमत क्या है, तो इसके लिए मैं सैयद सिस्तानी ने जो नकल फरमाया है, खुदा उनकी हिफाजत फरमाए, उनको तूल उम्र अता फरमाए, उनकी इबारत आपके सामने रखना चाहूँगा कि सबसे पहले सैयद सिस्तानी ये फरमाते हैं कि मोमिनीन इस बात की तरफ तवज्जो करें कि अल्लाह ने अम्बिया और औसिया को क्यों भेजा है, वजह क्या है। वो फरमाते हैं कि अम्बिया, औसिया और जो हमारे आइमा अलैहिस्सलाम हैं, इनको भेजने का मकसद फ़कत यही था ताकि ये लोगों के लिए नमूने अमल बने, लोग इनको देखकर इनसे सीखें और इनके अफ़आल के मुताबिक, इनकी तालीमात के मुताबिक अमल करें, यही मकसद है। और फिर वही अल्लाह जब इनकी ज़िंदगी के बाद इनकी जो मशाहिद हैं, इनकी जो कबूर हैं, उनका ज़्यारत का हुक्म देता है, ज़्यारत में रगबत दिलाता है, तो इसका फिर क्या मकसद होगा। फरमाते हैं कि इसका भी यही मकसद है कि ताकि लोग इनकी याद को ज़िंदा रखें और ये जो हस्तियां हैं अल्लाह के औसिया हैं, इनके पैगाम को ज़िंदा रखें, इनके तालीम और इनके किरदार को ज़िंदा रखें। इनके पैगाम, इनकी याद को ज़िंदा रखने से क्या होगा कि ये लोगों के लिए उसवे हसना बनेंगे और लोग इनके ऊपर अमल करना शुरू करेंगे। और फिर सही सानी फरमाते हैं एक अहम नुक्ता के, देखें इन्ना व इल्लम नुद्रिक महज़र आइमत है कि हम लोगों ने आइमा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को नहीं पाया, नहीं दर्क किया, ताकि लनतअल्लम मिन्हुम व नतरब्बा अला अयदीहिम, ताकि हम आइमा अलैहिस्सलाम से सीखते और उनके हाथों पे हम परवरिश पाते, हम इस चीज़ से महरूम रह गए हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने क्या किया, हाफिज़ लना तालीमहुम व मुवाक़िफ़हुम, अल्लाह ने हमारे लिए आइमा अलैहिस्सलाम की तालीमात की भी हिफाजत फरमाई, उनके किरदार की भी हिफाजत फरमाई जो हम तक मौजूद है, और फिर हमें रगबत दिलाई कि हम उनकी कबूर की ज़्यारत को जाएँ। क्यों ज़्यारत को जाएँ, ताकि हम ये महसूस कर सकें कि ए इमाम, हम आपकी ज़िंदगी में नहीं आए थे लेकिन आपकी ज़िंदगी के बाद आपके पास आ चुके हैं,
अब आप हमारी तरबियत फरमाएं और हमें आप तालीम दें, हम आपकी नसीहत और बाज पे अमल करने के लिए तैयार बैठे हैं। और फिर सईद सानी ने एक अजीब जुमला लिखा, फरमाते हैं कि कम अख्तबर लजीना, अल्लाह चाहता है कि अख्तबर अब जालिका, इसके ज़रिए से हमारा इम्तिहान ले कि हम अपने दावे में कितने सच्चे हैं, कि अगर हम आइमा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में होते तो हम उनसे जाके नसीहत लेते, उनके अहकामात पे अमल करते, हम ये देखें कि हम कितने सच्चे हैं। ये हमारी आजमाइश है। आज भी हम उनकी मकामात पे जाते हैं, उनकी कबूर पे जाते हैं, तो हम खुद सोचें कि हम इस दावे में कितने सच्चे हैं। जैसा कि यही इम्तिहान उन लोगों का था कि जो उनकी ज़िंदगी में मौजूद थे और उनके पास जाते थे। और फिर फरमाते हैं कि ये तभी हो सकता है कि जब हम आइमा अलैहिस्सलाम की सीरत के मुताबिक चलें, जिस तरीके से वो चाहते हैं उस तरीके से हम बने। और यहाँ पे एक रवायत को सईद सिसानी दामज़िल्लू ने नकल फरमाया कि जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से है, कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने जंगे जमल में ये फरमाया था कि अन्नहु कद हाज़रना क़ौमुन लम यज़ालू फ़ी असलाब अर्रिजाल व रहाम अन्निसा, कि देखो हमारे साथ जो जंग करने आए हैं, हमारे साथ मिलकर जो जंग करेंगे, इसमें एक ऐसी कौम भी हाजिर हो चुकी है कि जो अभी तक इस दुनिया में नहीं आई, बल्कि वो मर्दों के सुल्म में है और ख़वातीन के रहम में बाकी है, जो सुल्म में अभी चलेंगे, अगली नस्लें आएंगी, वो भी हमारे साथ हाजिर हैं। मौला ये क्यों फरमा रहे हैं कि जंग में अगले लोग भी हमारे साथ हाजिर हैं? वो इस वजह से फरमा रहे हैं ताकि जो बाद वाले लोग आकर मौला की ज़री पे जाएँ और उनके अहकाम और उनकी तालीम के मुताबिक अमल करेंगे तो वो भी हमारे साथ महशूर होंगे। और इसी तरीके से रवायात में मौजूद है कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पैगाम पे मिशन के मुताबिक अमल करे तो जब क़यामत के दिन महशूर किया जाएगा तो इस इंसान को भी शुहदाए करबला के साथ महशूर किया जाएगा। बस ये हमारा और आप सब का इम्तिहान है कि अगर हम ज़ियारत के लिए जाते हैं तो हम कितने सच्चे हैं इस बात में कि उस शख्सियत की तालीम और उसके पैगाम के मुताबिक अमल करके उसके लश्कर में शामिल हो रहे हैं। खुदा वंदे करीम से दुआ है कि खुदा हमें तौफीक दे कि हम उनके लश्कर में शामिल हो जाएं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।